कमाल यार, ये समुंदर में बना हुआ ये लग्जरी प्लॉट है। हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू देसी फैमिली रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि खैरियत से होंगे। हमारी वीडियो को मजे देख रहे होंगे। मैं हूं तौसीफ अलवी, मैं हूं अलवी, मैं हूं कबीर अलवी। तो हाजिर है एक नई वीडियो रिएक्शन के लिए, वो भी आपकी खिदमत में। और आज की हमारी लग्जरी वीडियो है, इट्स इंडोनेशियन वीडियो टाइटल वो हम आपको बता दें, हन्नान, सुल्तान, जकार्ता, बागी, कोटा, तेरापुंग, डेगन, कपिल। और एक लग्जरी कोई सिटी है इंडोनेशिया का। देखते हैं कैसे और क्या होने वाला है इस वीडियो में। तो आप भी बिना स्किप किए इस वीडियो को देखें आखिर तक। उससे पहले हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये तो सी भाई, हाँ जी, इंडोनेशिया दुनिया जितने मुसलमान सबको हम तीनों की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। तो करते हैं वीडियो को प्ले। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। वंडरफुल यार, ये समुंदर में बना हुआ ये लग्जरी प्लॉट है। यस, वंडरफुल यार। ये देखो, सो अमेजिंग, गुड बिल्डिंग्स। समुंदर में साथ में देखो हरियाली यार, गाड़ियाँ भी हैं, ये देखो ना, कॉल यार, मट्टी भी है, मट्टी के साथ में पौधे लगे हुए हैं। कैसी जगह बनाई गई है, कोई फेल नहीं हो रहा कि ये समुंदर के ऊपर है कि समुंदर के नीचे। वाओ, सो वंडरफुल प्लेस। I want to visit this place. ये देखो, वाह यार, समुद्र का व्यू, सही नजारा यार, सी व्यू, वंडरफुल। जब क्या होना यार, क्या यार, दो लाइनें नजर आ रही, एक बे भाई बोट जा रही, दूसरी लाइन बोट है। वाओ यार, सो ब्यूटीफुल सिटी। देखे इतनी बड़ी लाइन, समुद्र को चीर के जाती है। कबीर भाई ने इसका किया हुआ है, किया मैंने कोल में बैठे हुए ना। क्या करना बैठे? हम नहीं बैठे थे, आपने तो कहा मैं बैठा हूँ। ये देखो बिल्डिंग्स, एक साथ 2, 4, 5 बिल्डिंग्स नहीं हो, 6, 7 बिल्डिंग्स हैं एक ही कलर किया और एक ही आर्किटेक्ट, एक ही कलर। वंडरफुल। नहीं यार, ये ज्यादा है, 2, 5, 6। नसीब भाई क्या हो गया यार, मैं वैसे बता 5, 6। ये देख, ये भी गिनती है। वंडरफुल यार। ये मेरे ख्याल से लास्ट टाइम आपने इस पे किया था, तो ये हर एक हाउस की ना अपनी पर्सनल होम है, इन्होंने खुद खरीदी है। जब कहीं जाते हैं तो बैठ के कितना यार, so luxury and wonderful place and beautiful place, amazing place. जाना चाहिए।
ये हन्नान, ये देखिए बैकग्राउंड म्यूजिक भी अच्छा है। वो देखो वो देखो वो देखो वो इस गाड़ी के लिखा हुआ जा रही है। वो देखो रेड कलर की वो गाड़ी जा रही है। वाह, रोड भी हैं उधर। लवली प्लेस। ये ड्रोन में भी कमाल ही करती है, इतना बड़े बड़े फिर भाई का भी ड्रोन है ना, उड़ता कम है पर नाम उसका ड्रोन है। हाँ, उड़ता नहीं है, बस ड्रोन है ना कबीर भाई? पायलट की अच्छा लगा। हाँ, वाह यार, वाह यार, बहुत अच्छा यार, कमाल का यार। इंडोनेशिया का ये सिटी बहुत अच्छा, फुल एंजॉय किया। तो यार देखो हर एक ने अपनी अपनी बोट रखी हुई है, बहुत अच्छे शानदार व्यूज, वो भी समंदर में यार, कमाल यार, बहुत अच्छे। बिल्डिंग बहुत अच्छी थी और आपने बिल्डिंग देखी, 6 बिल्डिंग एक जैसी थी। साथ में देखो भाई वो मट्टी का उन्होंने जगह सही ऐसी बनाई है कि काट काट के पूरे हिसाब से उन्होंने दरख्त भी लगा हुआ है, हर चीज यानी कि उन्होंने ये की है। बहुत ही लग्जरी ये सिटी है और कहा जाता है कि ये हर चीज का रेंटल जो होते हैं ना, मैं मतलब ज्यादा पैसे में जो होते हैं, ये वाले पैसे वाले जिनको हम बोलते हैं, उनके लिए ये वीडियो है। जैसे कि बहुत ही अच्छी इन्होंने बनाई है, हर एक हाउस का अपने अपना बोट है। समुंदर पे हमारा भी दिल है कि यहाँ पे विजिट करें, तो देख के हम देखेंगे, जकार्ता को विजिट करें। और बहुत ही अच्छी यार मैं कहता हूँ प्लेस है, दिल खुश हो गया ये देख के। तो आप हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपको ये सिटी कैसा लगा, हमें लाजमी कमेंट में बताएं। आप हमें ये बता सकते हैं नेक्स्ट वीडियो रिएक्शन वाली आपके लिए किस चीज पर एक्शन दें। जाने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वेट करें हमारे नेक्स्ट वीडियो तक। उम्मीद है कि हम जल्द वापस आ जाएंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।